हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। मैं दिखाऊंगा बाटिक के सूट। ये देखिए, हैंड पेंटिंग के सूट हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये ग्रीन कलर आएगा, पिस्ता ग्रीन कलर। ये देखिए, ढाई ढाई कट है, लेंथ वेथ का कोई इशू नहीं, सबके बन जाएंगे। देखिए, कमाल के सूट है। 760 की कैमरिक है। ये देखिए, बैक फ्रंट सेम आ जाएगी। ये देखिए, ये देखिए, बैक फ्रंट सेम आएगी। हैंड पेंटिंग के सूट है। और ये आएगी इसकी बॉटम। और ये आएगा मल का दुपट्टा। ये देखिए, मल का दुपट्टा आएगा, लंबा चौड़ा नवाई दुपट्टा। ये देखिए, जिसको भी पसंद है स्क्रीनशॉट लेके व्हाट्सएप भेजा। रेट रहेंगे 550 रुपये, शिपिंग फ्री। ये देखिए, इसमें कलर मैं दिखा देता हूँ आपको। एक ये आएगा पीच कलर। ये पीच कलर आ जाएगा। ये मेहंदी कलर आएगा। ये पन्नी पैक है, पन्नी से निकाल के दिखा, ऐसे समझ नहीं आएगा बाबू। ये देखो, ये मेहंदी कलर है। ये बेबी पिंक कलर है। देखिए, स्क्रीनशॉट ले लेना जिसको भी पसंद हो। ये देखिए, ये देखिए, ये कलर आएगा। एक ये कलर आएगा। रेट रहेंगे 550 रुपये, शिपिंग फ्री। 550। ये देखिए, ये देखिए, कलर एक से बढ़कर एक कलर है। ये देखिए, एक फिरोजी कलर आएगा। ये देखिए, एक ये आएगा पेट्रोल कलर। ये देखिए, एक ये है। ये देखिए, ये भी देखिए, इसको भी दिखा खोल के। ये देखिए, जिसको भी पसंद है स्क्रीनशॉट लेके व्हाट्सएप भेज दें। रेट रहेंगे 550 रुपये, 550, शिपिंग फ्री। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, कमेंट जरूर करें। नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम।